अगर तुम हिस्ट्री बफ हो ना, तो तुम्हें I-401, जो पानी के अंदर का एक अजूबा है, उसके बारे में जरूर सुनना चाहिए। वर्ल्ड वॉर 2 के टाइम पे जापान ने कुछ एकदम इनक्रेडिबल बनाया था। ये I-401 सिर्फ एक सबमरीन नहीं थी, ये तो एक तैरता हुआ एयरबेस था। जरा सोचो, एक ऐसी सब जो 3 प्लेन्स ले जा सकती थी, दुश्मनों के पास चुपके से पहुंचकर पानी के नीचे से सरप्राइज अटैक कर सकती थी। इन्हें सेंटोकू क्लास कहते थे और ये अपने टाइम की सबसे बड़ी सबस थे। लेकिन कहानी में ट्विस्ट ये है कि उन्हें कभी अपनी पूरी पावर दिखाने का मौका ही नहीं मिला। जैसे ही वॉर खत्म हुआ, I-401 को यूएस नेवी ने पकड़ लिया। इसके सीक्रेट्स सब दबा दिए गए। आज भी I-401 समंदर की गहराइयों में इनोवेशन और मिस्ट्री का एक सिंबल बनी हुई है ना फैसिनेटिंग? अगली बार हमारे साथ हिस्ट्री में और गहरे उतरना।